हेलो फ्रेंड्स, थ्रू दिस वीडियो आई वुड लाइक टू शेयर समथिंग विथ यू। एक्चुअली मुझे 10th क्लास से अस्थमा है। अस्थमा की वजह से मुझे सर्दियों में, जैसे आती हुई सर्दी और जाती हुई सर्दियों में एलर्जिक अस्थमा होता है, जिसकी वजह से मुझे सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। 11th में अस्थमा बहुत बढ़ गया था, मेरा वेट भी बहुत कम हो गया था। तब डॉक्टर्स ने मुझे इनहेलर प्रिस्क्राइब किया था, तो तब से मैं इनहेलर लेती हूँ। पर जब से लास्ट 2 मंथ मैंने दिशावरी की S3 ट्राई की, जिसकी वजह से मेरा अस्थमा काफ़ी हद तक हट गया है। इसके साथ मैंने वार्म वाटर लिया, तो आई विल डेफिनेटली रिकमेंड यू ऑल दैट दिस विल हेल्प यू टू इम्प्रूव योर अस्थमा, और मुझे अब इनहेलर की ज़रूरत नहीं पड़ती। आई विल डेफिनेटली रिकमेंड यू ऑल टू ट्राई दिस दिशावरी SR3 सो दैट आप भी इस प्रॉब्लम से रिलीफ पा सकें। थैंक यू।